मश्कार में बॉबी जह MNS नियूज लाए में आप सब भी कसपा गते आए देखते हैं आज की खास खबर XBF ने किसक के दोरान गुसे में चबा लिये होट लगाने बड़े 300 टाकी प्यार दुनिया का सबसे अच्छा आनुभाव होता है इसमें इनसान एक दूसरे पर सबसे ज़्यादा भरोसा करता है इन सबसे हटकर समाज को शर्मसार करने वाली एक घटना सामने आई है यह घटना अमेरिका से सामने आई है जानकारी के अनुशार दक्षिन केरोलिना में एक बॉइफरेंड अपनी एक्स गर्फरेंड के होट गुस्से में काट लिये 21 साल की काईला साल 2016 से ही सेट एरॉन से रिस्ते में थी उसने करीब एक साल पहले एरॉन से ब्रेक अप कर लिया था केरोलिना ने एरॉन पर आरोप लगाया था कि वहाँ उसे अपनी संपत्ती की तरह समझता है ब्रेक अप के कुछ हफते बाद एरॉन ने काईला से मुलाकात इक्षा जाहिर की लेकिन लड़की ने मुलाकात से इंकार कर दिया इससे एरॉन को घुसा आ गया और एक दिन मौका देखते ही काईला को किस करने की कोशिश की इस दौरान एरॉन ने बुरी तरह से काईला के होटो पर दांग काई लिया काईला ने अपने कटे हुए होटों की कुछ तस्वीरे भी पोस्ट किये जिससे घूब खून बह रहा था अग में काईला को अस्पतार में इलाज के लिए ले जाया गया जानकारी के अनुसार काईला की प्लास्टिक सर्जरी हुई और उसके चहरे पर करीब 300 टाके लगे काईला के मताबिक एरॉन ने ऐसा इसलिए किया वहाँ मेरे अगले बॉइफरेंड के लिए मेरे चहरे पर निशान छोड़ जाए उसने ऐसा जानबुच कर किया इस जुम के लिए एरॉन को 12 साल की जिल की सजा सुनाई गई बॉइफ को किस करते देखी आमीर खान के लाट ली एरा फोटोज हुई वाइरल बॉलिवूड के सुपरस्टार आमीर खान की बेटी एरा खान अकसर पे मीडिया के कैमरे में कैमरे से बच्टी आती है लेकिन सोशल मीडिया से वहाँ नहीं बच सकती एरा खुद सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती है आज एरा का बर्थटे है जो वो 22 साल की हो गई है एरा पाकिस्टार किट्स से अलग है जहां एक तरफ सारा अली खान जानवी कपुर और सुहाना खान लाइम लाइट में बनी रहती है वही दूसरी तरफ एरा को लाइम लाइट से दूर रहना पसंद है एरा अक्सर अपनी खुबसूरत तस्वीर शोशल मीडिया पर शेयर करती है उनकी तस्वीरों से अंदाजा लगाया जा सकता है कि वहाँ कितनी ग्लैमर्स है वहाँ अक्सर अपनी बिगनी तस्वीरे भी इन तस्वीरों में दोनों की काफी अच्छी बॉंडिंग दिख रही है इरा अपनी बॉइपेंड को किस करती नजर आ रही है साथ ही कुछ प्राइवेट पोटोस में शोशल मीडिया पर वाइनल हो रही है हाला कि इरा आमिर खान और उनकी पहली पतनी रिना दक्ता की झाल